दोस्तों, क्या आप भी हो सूखी खांसी से परेशान? सूखी खांसी बार बार होती रहती है, नाइट को ज़्यादा परेशान करती है। तो इसके मुख्य कारण हैं श्वसन संक्रमण, एलर्जी, वायु प्रदूषण, एसिड रिफ्लेक्शन। इसमें सावधानी क्या रखनी है? शरीर हाइड्रेट रखें, धूल धुआं से दूर रहे, कमरे में नमी बनाए रखें, साफ सफाई बनाए रखें। सूखी खांसी ठीक करने का आयुर्वेदिक उपाय है हल्दी वाला दूध, शहद, अदरक, तुलसी के पत्ते और भाप लेना। ध्यान रहे, अगर महीने भर से ज़्यादा खांसी हो गई तो डॉक्टर को दिखाएं, टीबी की जांच करवाएं। रोज़ ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारा चैनल आरोग्य आयुर्वेद सब्सक्राइब करें।